आज हम देखेंगे नेचर का कमाल। पहले मुर्गी आई या अंडा ये तो किसी को नहीं पता, पर इस वीडियो को देखकर मेरी कंफ्यूजन 4 गुना हो गई है। अब तो अंडे में भी अंडा निकल रहा है। इसी तरह एक ये वीडियो है जिसमें मिट्टी में आग लगी हुई है। ऐसा लग रहा है मिट्टी ने ज्यादा मसालेदार खाना खा लिया था। इसी तरह एक ये वीडियो है जिसे देखकर किसी को भी पसीने आ जाएंगे। ऐसा लग रहा है दुनिया सच में खत्म हो रही है, पर ये सिर्फ बादल है। और इसके बाद यहाँ भयंकर बारिश हुई। एक आदमी के गार्डन में ये 2 रंग का सेब है। दरअसल इसे काइमेरिज्म कहा जाता है, जो जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से होता है। जैसे कि ये काली भूरी बिल्ली है, शायद इसे टू फेस कहा जाता है। और ये 2 एम्ब्रियो के फ्यूज होने की वजह से बनी है। ये दिखने में कोई मॉन्स्टर लग रहा होगा। दरअसल जब धरती के लावा का प्रेशर बढ़ने लगता है तब वो बाहर आ जाता है, तब जाकर ये कमाल का जादू होता है। ये दिखने में AI वीडियो लग रहा है, पर ये जगह असलियत में जब बर्फ ज्यादा मोटी नहीं होती तो वो लाइट को रिफ्रैक्ट कर देती है, जिससे ये कमाल होता है। जाते जाते इस लॉलीपॉप बादल को भी देख लो।